नमस्कार दर्शक बंधु सत्यम ओडिशा आपण मानक स्वागत। आज हूँ 29 डिसेम्बर 2025 सोमवार। आसतु जानिबा आज दिन पाणीपागर किसी गुरुत्वपूर्ण खबर। थरुची ओडिशा थंडा आहुरी 4 दिन। सारा राज्य में शीतर प्रभाव जारी रही। आसंता 4 दिन पर्यंत रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा रे कौनसी परिवर्तन हेब नाही। यापर सर्वनिम्न तापमात्रा बढ़िबो बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। गत 24 घंटा भितर ढेंकानाल फुलबाणी राउरकेला घन कुहुड़ी कारण जनजीवन प्रभावित हेउथिला। आगामी 5 दिन पर्यंत एहिभଳି कुहुड़ी परिस्थिति जारी रहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षरु आकलन करा जायछि। आसंता 28 29 तारिख सुंदरगढ़ ढेंकानाल नयगढ़ कंधमाल और कोरापुट जिलार विभिन्न स्थान में घन कुहुड़ी देखादेब। पाणीपाग केन्द्र पक्षरु एही समस्त जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। उपकूल दक्षिण ओडिशा और आभ्यंतरीण ओडिशा मध्य कुहुड़ी जनजीवन को प्रभावित करिबो। एपटे उदयगिरी राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 4.4 डिग्री रेकर्ड होछि। सर्वनिम्न पारद 7.8 डिग्री थिला। गोटे दिन में 3.4 डिग्री पारद खसी। दुर्गम अंचल पारद आहुरी 1 ରୁ 2 डिग्री कम रहिबार आकलन करा जायछि। सेहिभଳି दारिंगबाड़ी तापमात्रा 6 डिग्री को ह्रास पाइथिबा बेले कोरापुट रे 6.6, सिमिलगुड़ा रे 6.7, राउरकेला रे 7, झारसुगुड़ा रे 7.4, नवरंगपुर रे 9, केन्दुझर रे 9.1, सुंदरगढ़ रे 9.4, बलांगीर रे 9.5 डिग्री रेकर्ड करा जायछि। पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहते आसंता 4 दिन पर्यंत उपकूल समेत दक्षिण आभ्यंतरीण सर्वनिम्न तापमात्रा रे कमिबो। 31 तारिख पर्यंत पागरे परिवर्तन आसिबो। येलो वार्निंग जारी 31 तारिख पर्यंत विभिन्न जिले में घन कुहुड़ी। किछि दिन है राज्य में विभिन्न अंचल में घन कुहुड़ी दृश्यमान हेउछि। आगकू दृश्यमान दूरता कम रहिबा हेतु गाड़ी मोटर चलाचल में समस्या उपजुछि। अनेक स्थले दुर्घटना मध्य घटुछि। शनिवार सकाळ कथा यदि कहिबा ताले शनिवार दिन सकाळे ढेंकानाल फुलबाणी राउरकेला कोरापुट एवं भुवनेश्वर रे कुहुड़ी दृश्यमान होइछि। आसंता 31 तारिख पर्यंत विभिन्न जिले में सकाळ समय घन कुहुड़ी हेबार संभावना रहिथिबारु पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सेहिपरि आसंता 3 दिन पर राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि सह शीतर प्रकोप ह्रासर संभावना रही। गत 24 घंटा मध्य राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा सबुठारु कम कंधमाल जिले में उदयगिरी रे 4.4 डिग्री रेकर्ड करा जायछि। दारिंगबाड़ी कथा कहबा जदि ताले दारिंगबाड़ी रे 6 एवं फुलबाणी रे 6.4 डिग्री रही। कोरापुट जिलार सिमिलगुड़ा रे पारद 6.7 डिग्री रही बेले कोरापुट रे 6.6 डिग्री रेकर्ड करा जायछि। कोरापुट एवं कंधमाल रे हाड़भंगा जाड़ लगी रही। रविवार सकाळ कथा यदि आमे कहबा ताले गत रविवार दिन गजपति, मयूरभंज, केन्दुझर, जगतसिंहपुर, नयगढ़, खोर्धा, कटक, अनुगुल, ढेंकानाल, कलाहांडी, कंधमाल, सुवर्णपुर, पुरी, कोरापुट, केन्द्रापड़ा एवं गंजाम जिलार किछि अंचल में कुहुड़ी हेबार संभावना रही। सुंदरगढ़, कंधमाल, ढेंकानाल, नयगढ़ एवं कोरापुट जिला को घन कुहुड़ी येलो वार्निंग जारी करा जायथिला। प्रबल शीतर थरुछि सारा राज्य। आसंता 4 दिन पर्यंत भीषण शीतर प्रभाव जारी। प्रबल शीतर थरुछि सारा राज्य। झाड़ माड़े अस्तव्यस्त ओडिशा उपांतर उपकूल शीतर लहरी जारी रही। लोके सकाळु घर बाहरी पारुनाहांती। दिन तमास शीत पोशाक पिंधिथिबाकू पड़ुछि। सकाळे निआं छाड़ू नाहांती लोके। आसंता 4 दिन पर्यंत तापमात्रा रे कौनसी परिवर्तन हेब नाही। अर्थात भीषण शीत प्रभाव जारी रहिबो। प्रबल ठंडा सह किछि स्थान में घन कुहुड़ी मध्य जारी रहिबो। गत 24 घंटे फुलबाणी, राउरकेला, ढेंकानाल रे घन कुहुड़ी पई जनजीवन प्रभावित हेउछि। आज और आसंता काली पई मध्य सुंदरगढ़, ढेंकानाल, नयगढ़, कंधमाल एवं कोरापुट जिला को घन कुहुड़ी हेबो। एथि सहित येलो वार्निंग मध्य दिया जायछि। उपकूल ओडिशा, आभ्यंतरीण ओडिशा और दक्षिण ओडिशा रे मध्य जनजीवन को प्रभावित करिबो घन कुहुड़ी। 1 ରୁ 3 डिग्री बढ़िबो तापमात्रा। राज्य में प्रबल शीत सह कुहुड़ी प्रभाव में जनजीवन अस्तव्यस्त हेबारे लागिछि। 31 तारिख पर्यंत एहिभଳି स्थिति लगी रहिबो। तेबे जनवरी 1 ରୁ परवर्ती समय तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस बढ़िबो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। शनिवार कथा यदि कहबा ताले गत शनिवार दिन तापमात्रा 23.8 डिग्री चांदबाली और कटक रे रहिथिला एवं 29.4 डिग्री सेल्सियस पारालाखेमुंडी रे मध्य रहिथिला। सेहिपरि राति तापमात्रा रे 4.8 डिग्री कोरापुट एवं 16.5 डिग्री गोपालपुर मध्य रहिथिला।
रविवार कथा यदि कहबा गत रविवार गंजाम गजपति खोर्धा पुरी नयगढ़ अनुगुल ढेंकानाल कटक जाजपुर देवगढ़ संबलपुर मयूरभंज केन्दुझर कंधमाल कोरापुट कलाहांडी सोनपुर जगतसिंहपुर और झारसुगुड़ारे मध्य केतेक स्थान में सकाळ समय हालुका मध्यम धरण कुहुड़ी देखा मिलता। अन्यपटे घन कुहुड़ी को नहीं कंधमाल कोरापुट और नयगढ़ आदि जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर खबरटी एतिक थिला। जदि वीडियोटी भल लगी वीडियोटी को लाइक कर दिंतु, चैनल को नथिले चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु। एहिपरिका गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।